फैक्ट्री। सो यहाँ बहुत अच्छी अच्छी शॉल मैन्युफैक्चर होती है और अभी हमारा है शॉपिंग टाइम। सो लेते हैं यहाँ से शॉल। My channel, hope you all are doing great. So it's our third day of Shimla and we are running towards the driving towards the Manali today. So in middle we will get a shawl factory. We are going to take a halt over there, and now you can see we have come to take a breakfast. So देखते क्या क्या खा रहे कौन। ये है सब्जी, रोटी, अंडा, बटर ब्रेड, उपमा, चाय, कॉफी। हेलो मम्मी। ये अंकल ओनर है हमारे। इनका टूर कंपनी है जिनसे हम आए हैं। यस यस। और कुछ बताइए। ये अंकल बहुत ही प्यारे हैं, बहुत अच्छे हैं, हमारा बहुत ख्याल करते हैं। बोलो ना ऐसा। यस यस एग्जैक्टली। अच्छे। वी आर एट शिमला नाउ एंड वी आर leaving our hotel now and we are going towards the Manali. ट्रैवलर है जो हमने चेंज किया है। पहले हम इस ट्रैवलर में थे, अभी हम इस ट्रैवल्स में जाएंगे। सो लेट्स सी। वेलकम बैक टू माय चैनल। सो अभी हम लोगों ने एकदम मस्त सेटिंग किया है पिछले सीट का। आप जैसे देख सकते हैं यहाँ पे हमने पिछला सीट एकदम सोने की तरह बना लिया है और मैं सो गई हूँ यहाँ पे। और सोम्पा भी बैठे हैं, चांदनी दीदी है और आगे देखो पब्लिक बैठी सीट पे। एक में और एक तू, दोनों मिले इस तरह, और जो तन मन में हो रहा है ये तो होना ही था। ये तो था चाय के लिए हॉल्ट और अभी हम आगे जाने वाले रिवर राफ्टिंग करने के लिए और उसके बाद देखेंगे कुल्लू शॉल फैक्ट्री। और ये कपड़े नहीं चलने वाले हैं, वहाँ पे आपको चेंज करना पड़ेगा। देखते हैं, लेट्स सी। सो स्टे ट्यून, बाय। वेलकम बैक। सो मैं अभी आई हूँ कुल्लू और हम लोग कुल्लू पहुँच गए और ये आप देख सकते हैं फैक्ट्री। सो यहाँ बहुत अच्छी अच्छी शॉल मैन्युफैक्चर होती है और अभी हमारा है शॉपिंग टाइम। सो लेते हैं यहाँ से शॉल। दूसरी गाड़ी भी आ गई है और ये अनुष्का बैग। यहाँ पे एक्सप्लोर करने जा रहे हैं कुल्लू। ऊपर है या नीचे ये लोग? थाम रहे हमारे शूट। सो ये धागा है और मशीनें से यहाँ पे। चल ये देखो हमारे लेडीज शॉल लेते हुए। मला टोपी माझी बघ ना यांना साईल कोणतीसाठी म्हणजे जेंट्स आहेत असं म्हणते ती. हे बघ या कलर वेगळे घे ना। तुम्ही सगळे एकाच ठिकाणी का जमले? वेगवेगळ्या ठिकाणी बघा ना। म्हणून तुला पण पाय का मी घेते यार रेड आणि आम्ही सगळे घालणार एक सारखी. हो सगळ्यांना रेडी घे सांगते तेच सांगते. पर्पल मस्त ए मी काय म्हणते 240 इकडे चालेल ना तो हा आपल्याला 240.
जैसे लिया है ये स्वेटर, देख सकते हैं इसके ऊपर टोपी भी है। कौनचो, इसको कौनचो बोलते हैं। कौनचू, कौनचू, कौनचू। सो अंकल ने मुझे बताया इसको कौनचू बोलते हैं। वेरी नाइस। और डिस्काउंट भी बहुत इजीली मिला है हमको, सस्ता मिला है, 30% का डिस्काउंट मिला है और उसके ऊपर भी और डिस्काउंट मिला है। सो डू विजिट हियर, स्टे ट्यून। Yes, because of company we got a discount of 30% more. पहुंच गए हैं मनाली में और अभी हमने हमारे रूम में चेक इन किया है जस्ट नाउ। सबको अलग अलग फ्लोर पर रूम दिए गए एज वी आर 30 पीपल्स। सो ये हमारा रूम है। तो बैग्स वगैरह रख सकते हैं। मनाली पहुंच गए और सब लोग खाना खा रहे हैं। नूडल्स, मिक्स वेज, दाल तड़का, पनीर, रोटी। मनाली का होटल पार्क रेसिडेंसी। और हम यहाँ पे लगभग 7:30 बजे पहुँच गए हैं और अभी डिनर हो गया है और सनू और मैं एक्सप्लोर कर रहे हैं मनाली के रास्ते। So let's go and see. बुआ, बुआ। Hello. Hi. Sir, थांबा. Hi. देखा थोड़ा फ्राई। चप्पल। सो हम लोग गए थे ATM और हमारे साथ थे राहुल शिंदे और सानिया सामुद्रे और गाड़ियाँ फास्ट आ रही है। ब्लॉग हाय झुमका, हाय झुमका, हाय झुमका वाली पोर, हाय नदी तडीले चालनी, हाय झुमका वाली पोर, हाय नदी तडीले चालनी। बॉनफायर जला है बहुत बड़ा और सब लोगों ने वाइट थीम किए और सब लोग वाइट पहन के डांस कर रहे हैं।
हम मेला मांगिए हम गोगंबा माटावाले हम हाटो मांगिए दिल देना दिल लेना ये सौदा ये सौदा है सौदा खरा खरा है सौदा खरा खरा है सौदा खरा खरा गॉगल तर द्या तिला मधुबाला मधुरी करिश्मा सुषमा तुझ्या डोळ्याला शोभतोय चष्मा गुरु गुरु नाग मोडी तुझी चाल क्या चाहिए कैश चाहिए मुझे कैश चाहिए कैश चाहिए मुझे कैश चाहिए तमाशा देख नाचेगी पिंकी फुल डूले ला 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 माने आजा तू सामने आजा तू सामने नियत तैयार है शरीफ तू बदली बदमाश है बदली बदमाश है बबली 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 बदमाश है रंग भरे बादल से भैया दूध गाल करी ओम पीठ चले या गोली क्योंकि बेबी को बेस पसंद है बेबी को बेस पसंद है मध्ये या बेबी बुआ मध्ये या बेस पसंद है बेबी को बेस पसंद है Sawita Kernar.
आता सविता सोनाली मॅम इन्स्ट्रक्शन देत आहे की उद्या कसं जायचं आहे, कुठे कुठे जायचं आहे आणि किती वाजता रेडी व्हायचं आहे. सगळे लोक शांतपणे ऐकत आहे. गाणं टाकू ना. चल असंच बोल, असंच तोंडाने बोल, आपण गाणं टाकू. चल चप्पा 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 स्टार्ट. शेकोटीचं आहे. चप्पा चप्पा चलतो. गाणं लावून दे ना ते. बॅटरी फुल नो करू थांब. और हमारे सामने अंजू बर्थडे. ये प्यारी हुआ है थोड़ा है बाकी, थोड़ा सा प्यारी हुआ है थोड़ा है बाकी. हम तो दिल दे ही चुके हो, हम तो दिल दे ही चुके, बस तेरी हाँ है बाकी. थोड़ा सा प्यार हुआ है थोड़ा है बाकी. थोड़ा सा मोड़ आया जिंदगी के सफर में, बस गया तू अब तू मेरी नजर में. दिल की हर एक धड़कन तुझको पहचानती है. मेरी चाहत है अब क्या ये तू ही जानती है. हम तो दिल दे चुके, बस तेरी हाँ है बाकी. थोड़ा सा प्यार हुआ है थोड़ा है बाकी. थोड़ा सा प्यार हुआ है थोड़ा है बाकी. चुप सी ये तन्हाई दिल मेरा जान भी ले गाए. प्यारे हरे चाहे मदहोश दिल की धड़कन. चुप सी ये तन्हाई ये सिलसिले दिल की बातों के जादू चले. क्या करूं ये सिलसिले दिल की बातों. गली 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 गुनगुना रहे. साथ में गाओ ना, मेरे को अकेला नहीं आता है. खिल रही है गली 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 बहारों फूल बरसाओ. मेरा महबूब आया है, मेरा महबूब आया. किस तरह भगवान का शुक्रिया करूं कि आप सब मेरी जिंदगी में आए. मेरे को गाना याद नहीं पड़ा, इसलिए मैं ऐसे गाती हूं. मेरा जीवन खुशियों से भर गया. मुझे जीवन में हर खुशी मिल गई. ओ नाइस नाइस.